तो शुरू करते हैं आज की पहली टेक न्यूज, जिसमें कि पहली न्यूज है लेनोवो के बारे में। तो लेनोवो ने टैब M7 और टैब M8 मीडियाटेक चिपसेट के साथ और एंड्रॉयड 9.0 यानी कि एंड्रॉयड पाई और 2MP फ्रंट कैमरा, 3.5 हेडफोन जैक और 4G यानी कि LTE के साथ 6000 और 8000 रुपए में अनाउंस कर दिया है। इसके अलावा हुआवे मीडियापैड M6 का टर्बो एडिशन भी अनाउंस किया जा चुका है। तो कल Redmi Note 8 Pro और Redmi Note 8 चाइना में लॉन्च हुआ था और आज देख लो इसका टीयर डाउन। तो ये रहा Redmi Note 8 Pro का कैमरा मॉड्यूल, जिसमें कि बड़ा वाला कैमरा है 48MP का और उसके उसके साथ लगा हुआ कैमरा है 8MP यानी कि वाइड एंगल वाला कैमरा। और बाकी क्या है, मैक्रो फोटोग्राफी वाला कैमरा, डेप्थ सेंसर कैमरा और 20MP का सेल्फी कैमरा। और ये रहा Redmi Note 8 Pro के Helio G90T प्रोसेसर का लिक्विड कूलिंग सिस्टम और ये उसके बगल में है 4500 mAh की नॉन रिमूवेबल बैटरी। और ये है सारे पार्ट जो Redmi Note 8 Pro में लगे हुए हैं, भेजा खोल के रख दिया है, देख लो। सैमसंग गैलेक्सी का M30s, जिसमें कि होगा जंबो 6000 mAh का बैटरी, ट्रिपल रियर कैमरा जिसमें 64MP वाले कैमरा होने की उम्मीद जताई जा रही है। नेक्स्ट न्यूज है मोटरोला के बारे में। तो मोटरोला के मोटो 6 प्लस के लीक्स के अकॉर्डिंग इस फोन में वाटर ड्रॉप नोच डिस्प्ले और डुअल कैमरा मिलेगा। LG का Q70 जो कि फर्स्ट होल इन डिस्प्ले वाला फोन होगा। इसके अलावा इसमें मिलेगा 6.4 इंच फुल HD प्लस डिस्प्ले, स्नैपड्रैगन का 675 ट्रिपल रियर कैमरा, हाई फाई क्वाड डेक। अच्छा, किसी को इसके बारे में पता है कि हाई फाई क्वाड डेक क्या होता है? मेरे 2 रेगुलर व्यूअर हैं, आपको पता हो तो बता दो कम से कम। और इस फोन में मिलेगा मिलिट्री लेवल का ड्यूरेबिलिटी, मतलब कि बिल्कुल रफ और टफ फोन होने वाला है। और एप्पल का बहुत दिनों से सुर्खियों में रहने वाला फोन यानी कि एप्पल का iPhone 11 10 सितंबर को अनाउंस होगा। आसूस का रोग जीफ्रस या जीफ्रूस जो कुछ भी हो, उसके जी सीरीज के गेमिंग लैपटॉप, एनवीडिया GeForce GTX 1660 Ti ग्राफिक्स कार्ड और 15.6 इंच डिस्प्ले के साथ आज इंडिया में 99,990 रुपए में लॉन्च हो गए। गैलेक्सी फोल्ड, हाँ गैलेक्सी फोल्ड के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे। तो इस फोन को दोबारा से 6 सितंबर को कोरिया में लॉन्च किया जाएगा। और आज की हमारी लास्ट टेक न्यूज है वन प्लस के बारे में। तो वन प्लस का जो टीवी था, जो कि इंडिया में एक्सक्लूसिवली लॉन्च हो रहा है, इस टीवी को 3 साल तक सॉफ्टवेयर अपडेट मिलता रहेगा। भाई वन प्लस वालों, इस टीवी को टीवी क्यों बताया, कंप्यूटर घोषित कर दो। तो दैट्स इट फॉर नाउ, थैंक यू।